Good morning, students. Today we are going to learn unit 5, swimming. List some of the indoor and outdoor games that you like to play. Now look at the pictures given below. Okay, first of all, let me ask you a few questions. That do you like swimming? Of course you like, everybody likes swimming. As the same way, you like swimming and you like playing or swimming, and there are so many activities that children like. You like dancing, swimming, playing, but I am sure you don't like writing, reading. Am I right? Okay, now this is the chapter 5 that is regarding to the swimming. Okay, indoor games and outdoor games. Indoor it means जो घर के अंदर खेली जाती है, and outdoor it means जो घर के बाहर खेली जाती है वो games. Okay, so we know which are the games which are played indoor games. Lockdown में आपने खेली ही होगी, जैसे कि ludo है, computer में खेलते हैं, बाहर खेलते हैं, फिर घर के अंदर खेली जाने वाली, there are so many games which are played in the house. As the same way, outdoor games so there are so many games like cricket hai, volleyball hai, football hai, that hide and seek hai, skipping hai. Skipping also you can do in the house. So there are so many outdoor and indoor games, but we know that swimming is a outdoor. Okay, outdoor hai. So first of all, you have to identify these 4 pictures. So first that we can easily identify that this is a swimming, one man is swimming. Second is a swimming pool. Third, you can see in the picture, it's a water park. Fourth, it's also water park. So this is a swimming pool. This both pictures of water park. Okay, now these are the questions. How many students in the class know how to swim? I don't know. Many of you know swimming, I think. And there are so many people, they don't know swimming. Actually, I don't know swimming. क्योंकि मुझे तो पानी से थोड़ा डर ही लगता है. Okay. दूसरी बात बताना चाहती हूँ कि जब भी आप आपके parents के साथ water park में या कोई नदी पे कहीं पे भी जाते हो, स्विमिंग के लिए जब जाते हो, तो अगर आपने सीखा हुआ नहीं है, इफ़ यू हैव नॉट लर्न स्विमिंग, डोंट गो अलोन इन द वाटर. ठीक है, कभी अकेले अकेले पानी में जाना नहीं है, आपके पेरेंट्स के साथ ही आपको रहना है. हाउ मेनी स्टूडेंट्स इन द क्लास नो हाउ टू स्विम? आई डोंट नो दैट. कुछ लोगों को आता होगा जो सीखने जाते होंगे. Do their parents, brother or sisters know how to swim? आके मम्मी पापा भाई बहन को आता है. Where do they go for swimming? कहाँ पे जाते हैं? There are some people, they are going to learn swimming. तो वो लोग swimming classes में जाते हैं. कुछ लोग होते हैं वो ऐसे water park में जाते हैं swimming के लिए. Ask your friend whether he or she ever visited water park. कोई ऐसा होता ही नहीं जिसने water park नहीं गए होंगे, जाते ही होंगे. Where? So there are so many places. Describe the fun you had there. अपने जो जो वहां पे फन किया है उसको डिस्क्राइब करना है. पेज टर्न. ओके, नाउ दिस इज द स्मॉल पोयम. ओके, स्विमिंग. व्हेन ऑल द डेज आर हॉट एंड लॉन्ग, द रॉबिन बर्ड हैज सीज्ड हिज सॉन्ग. व्हेन ऑल द डेज आर हॉट, जब बहुत सारे दिन बहुत गर्मी होती है और लंबे लंबे लगते हैं, हमें पता चल जाता है जब गर्मी कब होती है, जब समर होता है. ठीक है, एंड रॉबिन बर्ड हैज सीज्ड हिज सॉन्ग, जब रॉबिन नाम का जो बर्ड है वो अपना गाना बंद कर देता है गाने के लिए, क्योंकि गर्मी में वो नहीं गाता है. तो इट मीन्स व्हेन द रॉबिन बर्ड हैज सीज्ड हिज सॉन्ग, स्टॉप्ड हिज सॉन्ग, इट मीन्स द समर हैज स्टार्टेड. आई गो स्विमिंग एवरी डे, मैं हर रोज स्विमिंग के लिए जाता हूँ. एंड हैव द फाइनेस्ट काइंड ऑफ प्ले, और वहां पर बहुत अच्छी अच्छी गेम खेलता हूँ. I have learned to dive, पानी के अंदर जो dive लगाते हैं वो, and I can float, वो तैरता है, as easily as does a boat, जैसे कि boat तैरती है. I splash, it means पानी के अंदर हम नहीं छलांग लगाते, पानी कैसे ऊपर आता है,
किसी के पर हमें उड़ाना हो पानी, जब स्विमिंग वाटर पार्क में जब जाते वैसे ही करते, एक दूसरे के पानी हम डालते हैं. तो एज द सेम वे द बॉय इज डूइंग ही स्प्लैश एंड प्लंज. प्लंज इट मीन्स ही इज गोइंग डीप इन टू द वॉटर, पानी के अंदर थोड़ा ज्यादा जाता है. ही इज लाफिंग एंड शाउट टिल डैडी टेल्स मी टू कम आउट. जब तक मेरे डैडी हम मुझे बाहर आने के लिए बोलते तब तक. इट्स मच टू सून. वॉट इज थिंकिंग दैट इट्स टू सून, बहुत जल्दी है. आई वुड लाइक टू क्राई. वेन इज फादर इज कॉलिंग हिम ही लाइक टू क्राई, उसको रोना आ जाता है. फॉर आई कैन सी द डक्स टू गो बाय. डक्स, जो डक्स पानी के अंदर रहते हैं उसको जब वो देखता है तो उसको रोना आता है. एंड डैडी डक, जो डक के जो फादर होते हैं, डैडी डक, हाउ आई लव हिम, उसको डैडी के पापा ज्यादा अच्छा लगते हैं. क्यों? ही लेट्स हिज चिल्ड्रन स्वीम एंड स्वीम. वो उसके बच्चे को ज्यादातर पानी में तैरते रहने देता है. आई फील दैट आई वुड बी इन लक इफ ओनली आई कुड बी अ डक. वॉट द बॉय इज थिंकिंग दैट इफ आई कुड बी अ डक, काफ मैं डक होता तो मुझे तो हमेशा पानी में ही रहने रहता. इट्स बाय क्लिंटन कोलार्ड. द वर्ड्स हैज गिवन सीज्ड. सीज्ड इट मीन स्टॉप्ड. फ्लोट टू कीप वन सेल्फ ऑन द सर्फेस ऑफ वॉटर, पानी के ऊपर तैरना. स्प्लैश मेक वॉटर फ्लाई अप. कॉज वॉटर टू फॉल ऑन समथिंग इन स्कैटर्ड स्ट्रॉ. एंड प्लंज टू डीप इन टू द वॉटर. नाउ हियर द एक्सेस फ्यू पिक्चर्स हैज गिवन सो यू कैन इजिली अंडरस्टूड. डाइव यहाँ पे हमको दिखाया है, लड़का डाइव कर रहा है. फ्लोट मतलब ये डक जो तैर रहा है, इट्स अ फ्लोटिंग. बोट इजीली वी कैन आइडेंटिफाई द बोट है. रॉबिन बर्ड, दिस इज अ रॉबिन बर्ड. प्लंग इट मीन थोड़ा पानी के अंदर डीप होना है. देखो ये लड़के आपको दिख रहे, थोड़ा पानी के अंदर है. स्प्लैश मतलब ये आप देख रहे हैं पानी कैसे किसी के ऊपर उड़ाते हैं. पेस्टर्न. नाउ द बॉय स्टार्ट्स क्राइंग व्हेन ही इज कॉल्ड बाय हिज फादर. यस द बॉय हैज कीन डिजायर टू बी अ डक. यस द बॉय कंपेयर्स हिमसेल्फ विद अ रॉबिन. फॉल्स. वो रॉबिन के साथ कंपेयर करता है? नहीं, वो डक के साथ उसको कंपेयर होना है. द बॉय एनवीज द यंग वंस ऑफ द डक. उसका एनवी, एनवीज मतलब उसको ईर्ष्या आती है डक के ऊपर. यस द बॉय कंसिडर्स हिमसेल्फ लक्की. फॉल्स. उसको तो वो डक लक्की लगता है. द बॉय फील्स दैट ही हैजंट बीन अलाउड टू प्ले टू हिज सेटिस्फेक्शन. यस ट्रू. ओके देर आर फ्यू एक्सरसाइज विच आई विल सेंड यू आफ्टरवर्ड्स. दिस इज अ वन अनदर स्मॉल पोयम. स्विमिंग स्विमिंग इन द स्विमिंग पूल व्हेन डेज आर हॉट. स्विमिंग पूल में हम जाते हैं तैरने के लिए व्हेन द डेज आर हॉट और डेज आर कूल. कुछ लोग होते हैं वो विंटर में भी जाते हैं, कुछ लोग गर्मी में भी जाते हैं. इन द स्विमिंग पूल बैक स्ट्रोक साइड स्ट्रोक फैंसी डाइविंग टू. देर इज नो प्लेस आई वुड रादर बी देन इन द स्विमिंग पूल. नाउ दीज आर बैक स्ट्रोक साइड स्ट्रोक एंड फैंसी डाइविंग. आई विल शो यू. नाउ हियर दिस इज कॉल्ड साइड स्ट्रोक. यू कैन सी इन द पिक्चर साइड स्ट्रोक बैक स्ट्रोक जो तैरते तैरते पीछे जाते हैं. यू कैन सी इन द पिक्चर. एंड दिस इज अ फैंसी डाइविंग जो खड़े रहते उल्टी मतलब पूरे रॉन्ग साइड से. आप देख सकते एकदम फैंसी तरीके से वो डाइव कर रहे हैं, सीधे नहीं रॉन्ग साइड से. सो इट्स अ फैंसी डाइविंग. इट्स अ साइड स्ट्रोक एंड इट्स अ बैक स्ट्रोक. ओके थैंक यू.